तो हेलो दोस्तों, मैं हूं मिठू। मेरा ब्लॉग में आपका सबका स्वागत है। चलिए जल्दी के लिए चलते हैं। आज सवेरे सवेरे रवाना निकल गए। बहुत बुरा नींद आ रहा था, लेकिन मछली तो बेचना ही है। ये देख कतला आया था आज गद्दी में, एकदम पूरा मज़े से बेचा। फिर सिंग आया था, सिंग में हाथ पोत पड़ाया। ये देखिए फिर पोठी आया था। पोठी ये देखिए कितना बड़ा बड़ा है पोठी, सबको चाहिए था आज ही मेरे गद्दी में। ये देख कवई आया था, एकदम पूरा मज़े वाला एकदम कवई। वो रोहू भी आया था, ये देखिए रोहू एकदम बड़ा बड़ा। और तो एक अचानक बड़ा मछली आया था, अचानक भाई एकदम काट रहा था। देखिए जिंदा जिंदा बहुत उछल रहा था, एकदम पूरा काट रहा था। ये देखिए बड़ा बड़ा गोल्डन एकदम, मजा आया ना भाई, क्या बोले। अरे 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 अंकल क्या करे, सोना खोज रहे, सोना खो के अंकल का क्या कर रहे हो। ये देखिए पैसा बहुत निकाला, आज पूरा पार्टी होगा, चलो भाई पार्टी करेंगे।